हेलो एवरीवन, आई एम फ्रॉम careerguide.com। बिफोर टेलिंग यू एनीथिंग, आई जस्ट वांटेड टू गिव यू अ ब्रीफ अबाउट करियर गाइड एंड व्हाट वी डू। सो बेसिकली वी आर इनटू करियर गाइडेंस एंड काउंसलिंग, एंड इनफैक्ट वी आर गाइडिंग स्टूडेंट्स, वर्किंग प्रोफेशनल, फ्रॉम स्कूल टू वर्किंग प्रोफेशनल, एवरीवन, राइट? एंड बिफोर हैंड, लाइक आई वॉन्टेड टू आस्क एवरीवन क्वेश्चन, बट दिस इज अ रिकॉर्डेड थिंग। Why career counseling is important to anyone, right? So usually what happens, sometime it may happen, if my friend is taking any career option, then we choose that career option, but we are not sure whether we have that skill set or not. Sometime parents say take science because they would have taken science once they were studying. So that is one of the reasons. Many times teachers say that this has a career option and it has scope, so that then also we choose the career option. So there are lot many things through which we choose the career counselor when we are small. But nowadays there is a very important tool which can help you to identify exactly where you will be doing good and what will be the right career option. So for that we conduct psychometric assessment. So basically these, let me tell you what is psychometric test and how it is going to be beneficial for you. Just a second. So basically I'll tell you in English and Hindi both so that it will be easy to communicate. So this is the psychometric assessment. So basically these assessments helps to identify where child has that kind of interest towards the career option which you are thinking. Or even that skill set also, right? So, just a second, let me open my. Usually these are the things which kept on keep coming in our mind, like what all can I do in future? Is there any professional help available? There is so much information out here. How can I validate it? I need to match my interest with abilities, but how we can do it? And there are a lot many choices, and so we are confused. So that's why hum ye psychometric test karte hain, to understand exactly what are our capabilities. Because kabhi kabhi ye hota hai, let's suppose parents say take science, so because to get more options in future, but it is not necessary okay, like you will be doing good in science. So that's why we conduct these kind of assessments. How it is going to help you in career counseling? So it provides highlights your strengths and weakness, your interest identification is there. It tells you about the personality. So we have multiple psychometric tests which helps to identify at the different stages. So let's take one by one. Firstly, I will be discussing about ninth class. So for the ninth class, usually kya hota hai ki hum, because hum itne chote hote, to hamare mind mein har tarah ke career options aate hain. Kabhi lagta hai let's become a pilot, to kabhi lagta hai hum business khol lete hain apna. Bahut sari cheeze aati hai. So for ninth class student, we have the skill based test, this one. So basically, this assessment is designed on the basis of interest कि in ninth class अभी हमारा कौन सा interest या किस career option के towards develop हो रहा है, so that we through that even option we can get a glimpse like I will be take like I am more inclined towards the science option or commerce or bio and humanity, any of the ones, right? So this is a sample report of skill based test which is very specifically for the ninth class. And it tells about a person how much he or she is realistic in nature, how much artistic, social parameter, conventional and investigative means how much that person believes on facts and figures. So this is a three-pager report, and once you complete it, you will get this kind of report where it will help to understand where a person need to improve, like child, and what are the good part? Like this, as per this report, Vijayashri, she is very social, like she must be liking to do anything in group, or she has
artistic nature to explain anything in a very well so that everybody can understand. She's more sort of realistic. Conventional is little bit, yeah, realistic is high. Conventional and investigative is also okay. So it means she has the understanding where she needs to improve. So out of this, once a person completes the test, they get top four career options. Like as per her, education skill development, tourism hospitality, which is related to hotel related, designing and animation, and media and entertainment. So इस ऑप्शन के थ्रू वी अ पर्सन कैन अंडरस्टैंड कि उनका लाइकिंग एज पर दिस रिपोर्ट उनका इससे ये समझ आता है कि आई गेस वो मोर सॉर्ट ऑफ कॉमर्स से रिलेटेड ऑप्शंस में इंक्लाइंड है या फिर दिस थिंग आर्ट्स ह्यूमैनिटीज के टूवर्ड. सो उनको एक क्लैरिटी मिल जाती है कि राइट नाउ आई एम इन 9th क्लास एंड आगे जाके 10th में मुझे कॉमर्स या आर्ट्स लेना है. बट इन दिस केस अगर उनको लगता है नहीं मुझे इसमें नहीं जाना है या साइंस लेना है, देन अगेन दे हैव टू वर्क वेरी मच हार्ड फॉर दैट. एंड जिसके लिए, बिकॉज अगर कोई साइंस लेता तो उसके लिए रियलिस्टिक इंटरेस्ट हाई होना चाहिए, मोर फैक्ट्स एंड फिगर्स पे बिलीव करना चाहिए, एंड इन्वेस्टिगेटिव होना चाहिए. सो कंबाइन दिस इज द टूगेदर दीज टॉप फोर करियर ऑप्शन कम. एंड अकॉर्डिंगली ड्यूरिंग वी हैव द 1-to-1 करियर काउंसलिंग. We explain you how to move in that career field or what are the options, opportunities you'll be getting while doing this course. So this is for the 9th class. Then we have a second test for stream selector, which is very specific for the 10th class, because बहुत clearly आपको 10th में एक stream decide करके बताना होता है कि 11th में कौन सा stream opt करना चाहिए. तो इसके लिए हमारा एक stream selector का test है जिससे कि ये पता चलता है कि नॉट ओनली हमारा इंटरेस्ट किस करियर किस स्ट्रीम में है, इवन दैट एप्टीट्यूड ऑल्सो टू डू गुड. बिकॉज क्या होता है कभी कभी, अगेन आई टेक एन एग्जाम्पल, कि कोई बच्चा कहता है मुझे पायलट बनना है. ठीक है, पायलट बनने के लिए मेजरली पीसीएम लाइक फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ होना बहुत जरूरी है. बट अगर वो कहते हैं कि नहीं बट मुझे मैथ्स में इंटरेस्ट नहीं है या एनी ऑफ द दीज थ्री सब्जेक्ट, इट मीन्स उस बच्चे का इंटरेस्ट तो है कि मुझे पायलट बनना चाहिए बट एप्टीट्यूड नहीं है. ठीक है, एंड सेम टाइम ऐसा हो सकता है लेट्स सपोज कोई बच्चा बहुत अच्छे रिजल्ट देता होगा, मतलब अच्छे मार्क्स आते होंगे, बट उसका समवेयर इंक्लिनेशन है कि मुझे कॉमर्स के रिलेटेड ऑप्शन में जाना है, बट पेरेंट कह रहे हैं कि अच्छा मार्क्स आ रहा है तो हम साइंस आपको लेना चाहिए. तो इट मीन्स फिर क्या होगा कि वो बच्चा रिजल्ट तो अच्छा लाएगा बिकॉज इट इज नॉट टूवर्ड्स हिज इंटरेस्ट. वो लेटर ऑन इन फ्यूचर या तो ग्रेजुएशन में या जॉब करते समय वो कभी वो एंजॉय नहीं कर पाएगा करियर ऑप्शन. दैट्स वाई थ्रू दिस असेसमेंट हम आइडेंटिफाई करते हैं कि इंटरेस्ट एंड एप्टीट्यूड दोनों बच्चे का कहाँ लाई कर रहा है. तो एज पर दिस रिपोर्ट लाइक आप देख सकते हो इंटरेस्ट एंड एप्टीट्यूड के पैरामीटर पे एप्टीट्यूड भी बहुत हाई है, मतलब ये बच्चा अच्छा है पढ़ने में, प्लस इंटरेस्ट भी सब में है, बट हाइएस्ट इसका साइंस में आ रहा है. तो दिस चाइल्ड कैन टेक हैप्पीली फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ सब्जेक्ट साइंस सब्जेक्ट इन 11th. बट इसमें भी क्या होता है, लो हाई मीडियम आता है. अगर मान लीजिए इसका साइंस मीडियम पे आ रहा होता इंस्टेड ऑफ हाई, तो इट मीन्स ही और शी कैन गो फॉर दिस स्ट्रीम, बट उनको एफर्ट बहुत ज़्यादा करना पड़ेगा उस पर्टिकुलर स्ट्रीम में. तो हम बेसिकली टॉप टू करियर चॉइसेस चूज करते हैं. लेट्स सपोज अगर बच्चा कहता है कि मुझे साइंस फिर भी नहीं लेना, कॉमर्स ही लेना, देन ऑल्सो अ चाइल्ड कैन हैप्पीली टेक दैट करियर ऑप्शन. वंस वी ड्रॉप डाउन द पेज, यहाँ पे एक एक चीज मेंशन है. इफ आई एम टेकिंग साइंस व्हाट आर द ऑप्शंस अवर चाइल्ड विल बी गेटिंग. सो ऑब्वियसली साइंस है तो पहले तो इंजीनियरिंग फर्स्ट ऑप्शन है ही. देन यहाँ पे आप देखो कि मैनेजमेंट भी है, लॉ भी है, एवरी ऑप्शन आर देयर. बिकॉज यूजली वॉट हैपन, साइंस स्टूडेंट कैन गो इन एनी स्ट्रीम, दैट्स वाई. बट वो हमें अभी नीचे में ड्रॉप डाउन करूंगी तो वो कॉमर्स में नहीं दिखेगा. तो अगर आफ्टर डूइंग 12th विद साइंस अगर इंजीनियरिंग करना है तो दिस इज ऑल्सो मेंशन कि उनको कितने ईयर्स लगेंगे कम टू गेट दैट डिग्री. तो इंजीनियरिंग का लाइक 4 ईयर्स का, मैनेजमेंट में बीकॉम बीबीए कुछ भी हो सकता है 3 ईयर्स का है. सेम गोज विथ आर्ट्स, आर्ट्स के बच्चे क्या क्या ले सकते हैं, ये सब कुछ मेंशनड है यहाँ पे इन द सैम्पल रिपोर्ट. आप लोग भी करियर गाइड ओपन करके वहाँ से चेक कर सकते हैं, एंड दीज आर द डिटेल्स मेंशनड देयर. तो दिस इज कम्प्लीटली वेरी स्पेसिफिक ऑन स्ट्रीम सेलेक्टर, वॉट स्ट्रीम अ चाइल्ड शुड टेक, एंड इफ लाइक हाउ मच एफर्ट यू हैव टू पुट इन दैट पर्टिकुलर स्ट्रीम. सो दिस इज फॉर द 10th क्लास स्टूडेंट. देन
There's a test for 11th and 12th, which is ideal career test. So beauty of this test is, firstly, this is designed on the five parameter: your child's interest, aptitude, personality, your motivation factor towards the career option, skills and ability, everything is mentioned. तो इसमें क्या होता है, इस टेस्ट में कि लेट सपोज आई एम प्लानिंग फॉर इंजीनियरिंग, बट समटाइम हमारे माइंड में आता है या पेरेंट कहते हैं वी आर लुकिंग फॉर मोर ऑप्शन. तो लेट सपोज आई हैव चूजन साइंस, बट आई एम स्टिल लुकिंग फॉर मोर ऑप्शन. तो इससे वेरी स्पेसिफिकली ये पता चलता है कि डिस्पाइट ऑफ वट एवर स्ट्रीम आई हैव टेकन, वॉट आर द अदर ऑप्शन ऑल्सो. दैट्स वाई वी कॉल एज आइडियल करियर, मीन्स ओवरऑल वॉट इज द बेस्ट करियर ऑप्शन फॉर द चाइल्ड. तो उसका ये सैम्पल रिपोर्ट है, एंड थ्रू दिस टॉप थ्री करियर ऑप्शन मेंशनड होते हैं. राइट, तो आप जैसे इस बच्चे का देखोगे, साइंस रिसर्च भी है, इंजीनियरिंग भी है, लॉ एंड ऑर्डर भी. इट मीन्स ही कैन गो इन साइंस फील्ड, बायो फील्ड ऑल्सो और कॉमर्स ऑल्सो. ये किसी भी फील्ड में मतलब अच्छा कर सकते हैं. अगर मान लो वो साइंस लिया होता किसी के कहने पे 12th में, पेरेंट के या किसी भी, उसका अगर इंटरेस्ट नहीं होता तो यहाँ पे इंजीनियरिंग भी नहीं आता, कोई और ऑप्शन आते हैं. तो इससे ये पता चलता है कि ओवरऑल क्या बेस्ट है, एंड उसमें भी हम कौन से सब ऑप्शंस में अच्छा कर सकते हैं, वो भी सबका मेंशन है. किसी में ये चार ही हो सकते हैं, किसी में 10 हो सकते हैं. तो एज पर द रेस्पॉन्स जो आपने किया हुआ है, एज आई मेंशन, इट इज बेस्ड ऑन फाइव पैरामीटर्स. तो सबके अलग अलग पैरामीटर्स होते हैं. समबडी विल लाइक वेराइटी ऑफ वर्क डूइंग, किसी को अपने काम का रेस्पेक्ट चाहिए, किसी को चैलेंजिंग वर्क पसंद है. तो एज पर दिस रिपोर्ट यू कैन सी दिस पर्सन इज लाइक दे वॉन्ट टू टेक द टास्क विच इज चैलेंजिंग इन नेचर. उनके इंटरेस्ट का होना चाहिए, प्लस उसको अगर मनी मिलेगा तो ही विल बी मोर मोटिवेटेड टूवर्ड्स दैट करियर ऑप्शन. देन उनका एप्टीट्यूड पैरामीटर है. एप्टीट्यूड पैरामीटर इंक्लूड्स लॉट मेनी थिंग्स लाइक वर्बल एबिलिटी, न्यूमेरिकल एबिलिटी, क्रिटिकल डिसेक्शन, स्पेशल एप्टीट्यूड. सो दीज आर द थिंग वेयर अ पर्सन कैन अंडरस्टैंड ऑन विच पार्ट आई हैव टू फोकस आउट. देन इंटरेस्ट पैरामीटर इज देयर, लाइक इंटरेस्ट पैरामीटर 13, सॉरी, इंटरेस्ट आइडेंटिफाई करते हैं हम 13 पैरामीटर से, जैसे कि पर्सन का रियलिस्टिक नेचर क्या है, आर्टिस्टिक क्या है, इन्वेस्टिगेटिव क्या है, हाउ मच एंटरप्राइजिंग स्किल ही और सी इज हैविंग, सोशल एंड कन्वेंशनल. सो आउट ऑफ दीज 6 पैरामीटर, इस पर्सन का इन्वेस्टिगेटिव स्किल अच्छा है, मीन्स मैथमेटिकल रिसर्च, राइटिंग, एनालाइजिंग उसको इंटरेस्टिंग लगता है, एंड ही हैज क्यूरियस, मतलब क्यूरियस इन नेचर है एंड लर्निंग का है, एंटरप्राइजिंग स्किल भी है, रियलिस्टिक भी है वो पर्सन. देन उनकी पर्सनैलिटी लाइक ड्राइविंग एनर्जी, हाई स्पिरिट, कहाँ वर्क करना चाहिए ये मेंशन है. तो अगर हम फर्स्ट पेज नहीं भी देखेंगे, और आप अगर नीचे का रिपोर्ट अपना अपने बारे में वंस यू रीड एंड स्टडी, यू विल अंडरस्टैंड वाई दैट टॉप थ्री करियर ऑप्शन इज देयर. तो दैट्स वाई बेसिकली हम ये कंडक्ट करते हैं टू अंडरस्टैंड एग्जैक्टली, सो दैट हमारा माइंड भी क्लियर हो एंड वी कैन मेक अ रोड मैप कि इन दिस डायरेक्शन वी हैव टू मूव अहेड. एंड आफ्टर दैट ड्यूरिंग इन करियर काउंसलिंग वी टेल यू कि आगे जाके कौन से कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं, कौन कौन सी अच्छी यूनिवर्सिटीज हैं इसके बारे में. तो बेसिकली दिस इज ऑल अबाउट द टेस्ट, बट वन थिंग आई वॉन्टेड टू टेल यू कि फर्स्टली दिस इज असेसमेंट, ये टेस्ट नहीं है. जो भी आप आंसर करेंगे दैट इज नॉट रॉन्ग, एक्सेप्ट द मैथमेटिकल एंड लॉजिकल पार्ट. इसमें जब भी आप ये कर रहे हैं, जस्ट मतलब उस समय कूल काम रहे हैं, सो दैट कि आप वही आंसर करो जो आप सोच रहे हो. ऐसे रैंडम मत आंसर करना, बिकॉज मेनी टाइम इट मे हैपन कि अगर जो आपने स्क्रीन इस रिपोर्ट पे आई वही आपको स्कूल में मिले, तो फिर आप उसको चेंज नहीं कर पाओगे कि आप चाहते कुछ और. बिकॉज अगर आपने सीरियसली नहीं किया तो रॉन्ग रिपोर्ट आएगा, बट अगर सीरियसली किया तो ये 100% सही रिपोर्ट आएगा. तो आपको बहुत आराम से, एवरी टेस्ट विल टेक 40-45 मिनट टू कंप्लीट इट. यू कैन टेक 1 आवर अगर आप स्कूल में करें, दैट इज नॉट एन इश्यू. इंस्टेंट आपका रिपोर्ट भी आ जाएगा विच यू कैन डाउनलोड. तो मैं आपको एक टेस्ट भी करके दिखा देती हूँ, सो दैट यू विल गेट एन आइडिया कि कैसे ये टेस्ट करना है. मैं कोई एक क्विकली टेस्ट कर देती हूँ. तो आप लोगों को पहले ये करियर गाइड की वेबसाइट ओपन करनी होगी, उसके बाद आपको एक अकाउंट क्रिएट करना होगा. आई एम क्रिएटिंग अ रैंडम अकाउंट राइट नाउ.
आई एम टेकिंग 10th क्लास अकाउंट. तो हमारा अकाउंट क्रिएट हो गया है. नाउ वी हैव टू गो ऑन दिस टेस्ट. क्लास 10th आई एम टेकिंग और टेस्ट स्टार्ट ऑन दिस ऑप्शन. आई एम जस्ट क्विकली रिस्पॉन्डिंग टू आंसर. बट यू हैव टू लाइक वेन एवर यू आर डूइंग दिस टेस्ट यू हैव टू टेक इट वेरी सीरियसली. I think I have not responded to any one of the questions. So every question need to be done. अरे शेयर कहाँ कर रही है? किसकी शेयर है? अच्छा इन द लास्ट यू विल बी गेटिंग अ कूपन कोड फ्रॉम योर स्कूल विच यू हैव टू अप्लाई फर्दर टू गेट द रिपोर्ट. यू विल गेट एन ऑप्शन ऑफ पेज 0 नाउ एंड लाइक दिस योर रिपोर्ट विल बी जनरेटेड विच यू कैन डाउनलोड और यू कैन प्रोसीड फॉर योर करियर काउंसलिंग. सो दिस इज ऑल अबाउट साइकोमेट्रिक टेस्ट हाउ इट इज गोइंग टू बी हेल्पफुल फॉर यू. ऑल राइट थैंक यू सो मच.